कपेला बिल्ट इन अवन 606 टर्बो। इस अवन में आपको 2 नॉब्स और 4 बटन्स विजिबल हैं। बीच में एक एलईडी स्क्रीन है जहां पर आपके सिलेक्टेड फंक्शंस और एडजस्टमेंट्स विजिबल होंगे। पैनल को एक स्लीक लुक देने के लिए नॉब्स को पुशिंग किया गया है। ऑपरेशन के टाइम पर आप नॉब्स को पुश करके वापस ला सकते हैं। अवन ओपन करते ही आपको एक प्रोटेक्टिंग फोम मिलता है, एक बेकिंग ट्रे, ग्रिलिंग रैक और ड्रिप ट्रे मिलता है। इसी के साथ एक मैनुअल और 2 स्क्रूज मिलते हैं। इन स्क्रूज को आप इंस्टॉलेशन के टाइम पर यूज करेंगे। जब आपने कैबिनेट के अंदर अवन को फिक्स कर दिया है, इन 2 होल्स में आप इन स्क्रूज को फिक्स इन कर सकते हैं। इंस्टॉलेशन के बाद जितना भी पैकिंग मटेरियल है, आपको इसको रिमूव करके कस्टमर को उसके बाद डेमो देना है। कमिंग टू द पैनल, अवन ऑन करते ही 3 जीरोस विजिबल है। टाइमर बटन की मदद से आप रियल टाइम सेट कर सकते हैं। बटन प्रेस करते ही फर्स्ट 0 जो आर के लिए है वो ब्लिंक करेगा। ये 24 आवर्स क्लॉक है। आप करंट क्लॉक टाइम के हिसाब से आवर सेट कर सकते हैं। टाइमर बटन वापस प्रेस कर आप मिनट सेट कर सकते हैं। कंफर्म करने के लिए वापस टाइमर बटन प्रेस करेंगे। आपका रियल टाइम सेट हो गया है। कमिंग टू दी फंक्शंस, फर्स्ट नॉब आपका फंक्शन सिलेक्टर है। रोटेट करते ही आप फंक्शंस सिलेक्ट कर सकते हैं। फर्स्ट फंक्शन लाइट, सेकेंड डिफ्रॉस्ट, थर्ड लोअर एलिमेंट, फोर्थ अपर एंड लोअर एलिमेंट, both elements with fan, grilling with fan, back convection, half grill and again light। किसी भी फंक्शन को कैंसिल करने के लिए और यूनिट को वापस स्टैंड बाय मोड पर लाने के लिए आप स्टॉप बटन प्रेस कर देंगे। किसी भी फंक्शन के लिए आप टाइम और टेम्परेचर अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से सेट कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोअर एलिमेंट चेक कर रहे हैं। लोअर एलिमेंट में बाय डिफॉल्ट टेम्परेचर 60 डिग्रीज का है। मैक्सिमम टेम्परेचर 120 डिग्रीज विद अ स्किपिंग ऑफ 5 डिग्रीज। आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से टेम्परेचर सेट कर सकते हैं। ऑन करते ही 9 आवर्स का वो टाइम लेगा। अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप टाइम सेट करें और ऑन कर देंगे। आपका अवन रिक्वायर्ड टाइम और टेम्परेचर के लिए स्टार्ट हो जाएगा। फंक्शन को कैंसिल करेंगे, स्टॉप, वापस स्टैंड बाय मोड पर आने के लिए स्टॉप करेंगे तो स्टैंड बाय मोड पर हम वापस आ जाएंगे। सेकेंड, आप इसमें अलार्म फिक्स कर सकते हैं। अलार्म ग्लो करेगा फर्स्ट आवर्स के लिए, देन मिनट्स के लिए। हम 1 मिनट का अलार्म इसमें फिक्स कर रहे हैं। कंफर्म करेंगे। 1 मिनट के बाद आपका अलार्म 10 बीप्स के साथ बंद हो जाएगा। इन द प्रोसेस ऑफ एनी फंक्शन, आप जैसे ही कोई भी फंक्शन लगाएंगे, आपका फंक्शन खत्म होने के बाद 5 बीप्स के साथ अवन बंद हो जाएगा। अलार्म खत्म जैसे ही होगा, आपका 10 बीप्स के साथ वो आपको नोटिफिकेशन दे देगा। चाइल्ड लॉक लगाने के लिए स्टार्ट एंड स्टॉप बटन आप साइमल्टेनियसली प्रेस करेंगे।
आपका चाइल्ड लॉक एक्टिवेट हो जाएगा। चाइल्ड लॉक रिलीज करने के लिए वापस दोनों बटन्स एक साथ प्रेस करने से चाइल्ड लॉक रिलीज हो जाएगा। A brief description on temperature. First, lower element ranging from 60 to 120 degrees with a skipping of 5 degrees. Upper and lower element by default temperature to 20 degrees ranging from 60 to 50 to 250 degrees with a skipping of 50 degrees. Third, by default temperature 220 degrees ranging from 180 to 240 degrees. Grilling by default temperature 210 degrees ranging from 180 to 240 degrees. Next, by default temperature for grilling with fan 210 degrees ranging from 180 to 240 degrees with a skipping of 30 degrees.